फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल नैना कुहू आइडियाज। अमेजोन से मैंने मंगवाया है ये वर्लपूल का डिश वॉशर जो काफी बढ़िया है। करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। पैकेजिंग काफी अच्छी आई है। अमेजोन की पैकेजिंग है तो विश्वसनीय रहती है। काफी अच्छा है। ये का फुल डिटेल वीडियो मैं आपके साथ जल्द ही शेयर करूंगी। बर्तन धुलना इसमें काफी आसान है और ये 14 प्लेस वाला डिश वॉशर मैंने मंगवाया है। काफी अच्छा है। अगर वर्किंग वुमन है और सर्दियों का समय चल रहा है, अगर मीट की नखरों से हम परेशान हैं तो ये काफी यूजफुल इक्विपमेंट है हमारे बर्तनों को धुलने के लिए। इस तरह की इसमें ये 2 ट्रॉली हैं जिनमें हम आसानी से बर्तन को रखकर और धुल सकते हैं। तो काफी यूजफुल है। वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।